श्रीमते रामानुजाय नमः, श्रीमते निगमांत महादेशिकाय नमः, श्रीमते श्रीरंगरामानुज महादेशिकाय नमः, श्रीमते श्रीवराह महादेशिकाय नमः, अस्मद्गुरुपरम्पराये नमः। श्री विष्णु चित्त कुलनंदन कल्पवल्लीं श्रीरंगराज हरिचंदन योग दृश्यां साक्षात् क्षमां करुणया कमलामिवान्यां गोदामनन्य शरणशरणं प्रपद्ये। नमस्सभायै। तृपावै प्रबंधस्य उपन्यासे अद्यतन पद्यं भवति एकादश पद्यं। षट् पञ्चकम् इति हि भाव्यते। वयं तु आद्य पञ्चकद्वयस्य अर्थं दृष्टवन्तः, आद्य दशकस्य अर्थं श्रुतवन्तः। षष्ठपद्यमारभ्य पञ्चदशपद्यं तत्पर्यन्तं गोपकन्यानां प्रबोधनं क्रियते। आद्यपञ्चकेन ये बालाः, ये गोपकन्याः यदि अननुभूतकृष्णाः अथवा ईषत् अनुभवं प्राप्तवत्यः इति वक्तुं शक्येत। इदानीं तृतीयपञ्चकेन ताभ्यः पूर्वोक्तेभ्यः ताभ्यः याः बालिकाः प्रभावशालिन्यः इति वक्तुं शक्यते, तासां प्रबोधनम् इदानीम् आरभ्यते। यदा कृष्ण अवतारसमये कृष्णस्य महिमा आसीत् गोकुले, कृष्णे एव सर्वेषां गोपानां पुत्र इव भावनम् आसीत्, भावना आसीत्, तद्वदेव काचन गोपकन्या अपि बहु भाविता आसीत्, तामेव अनेन पद्येन प्रबोधयन्ति गोपकन्याः। पद्यं तावत् कर्तृकरवै कनङ्गल् पलकरन्त् செற்றார் திரளைய சென்று திருச்செய்யும் குற்றமொன்றில்லாத கோவர்தம் பொற்கொடியே புற்றரவல்குள் புனமையிலே பூதராய் சுற்றத்து தூகிமார் எல்லாரும் வந்து நின் முற்றம் புகுந்து முகில்வண்ணன் பேர்பாட சிற்றாதே பேசாதே செல்வப் பெண்டாட்டி நீயிற்று குரங்கும் பொருளேலோ ரம்பாவாய் கற்றுக்கரவை கணங்கள் பலகரந்து செற்றா திரளகிய சென்று செறி செய்யும் குற்றமொன்றில்லாத கோவர்த்தம் பொற்கொடியே புற்றரவல்குள் புனமையிலே போதராய் சுற்றத்து தூயிமார் எல்லாரும் வந்து நின் முற்றம் புகுந்து முகில்வண்ணன் பேர்பாட சிற்றாதே பேசாதே செல்வப் பெண்டாட்டியின் எற்று குரங்கும் பொருள் ஏலோ ரம்பாவாய், பொருள் ஏலோ ரம்பாவாய். கற்றுக்கரவை கன்று இது ஏவ கற்று இது ஜாதம், கன்று வத்சக, கற்று கரவை, கரவை தேனவக காவக, யாக காவக தேனவக சபத்சாக தேஷாம் கணாக ஆசன், கசியாபி கோபஸ்ய
கணஷக காவக ஆசீத் ஆசன் கற்றுக்கரவை கணங்கள் வயமபி பாக்யசாலினஹ இதி மன்யாமஹே யதோஹி குத்ராபி கிராமே ஸ்தித்வா லக்வீ கோஷாலா அப்படி அத்த வித்தியதே அஸ்மாகம் பகவத் அனுகிரகேன உற்சாக ஏ ஜாயந்தே பகு ரமணீயாக தேஷாம் சேஷ்டிதானி அப்படி பகு ரமணீயானி வத்சைஹி சஹயேவ காவஹ பவித்தவ்யாஹ க்ஷீர வியாபாரஸ்ய க்ருதே அத்யதன கோபாஹ அதவா க்ஷீர வியாபாரிணஹ கிம் குர்வந்தி வத்சான் ந போஷயந்தி வத்சைர் வினா ஏவ தோஹனம் குர்வந்தி விக்ரயணம் குர்வந்தி துக்தஸ்ய தத் பாபாய கல்பதே தற்பிரதமம் வத்சானாம் கிருதே தத்ர க்ஷீரம் பிரதாய அனந்தரமேவ அஸ்மாகம் கிருதே தோஹனம் கர்த்தவியம் இளங்கன்று வத்சஹ முக்தாஹ அல்ப வயஸ்காஹ இதி இதா வயம் தைஹி சஹ அல்ப வயஸ்கைஹி ஏ பால்யே திஷ்டந்தி தைஹி சஹ யதா அஸ்மாகம் சம்பர்க்கஹ ஜாயதே தைஹி சஹ யதா வர்த்தாமஹே அஸ்மானபி வயம் அல்ப வயஸ்காஹ இத்யேவ மன்யாமஹே கலு வதந்தி வால்மீகி மஹர்ஷயஹ ஸ்ரீமத் ராமாயணே தசரதஸ்ய ராஜ்ஞஹ தசரதஸ்ய பாவம் ஈதுஷம் அஹம் புனர்தேவ குமார ரூபம் அலங்கிருதம் தம் சுதமா பிரஜந்தம் நந்தாமி பஷ்யன் அபி தர்ஷனேன பவாமி திருஷ்ட்வா ச புனர்யுவேவ ஸ்ரீமத் ராமாயணே அயோத்தியா காண்டே த்வாதஷ சர்கே எவம் பவதி அயம் ஸ்லோகஹ ராமம் பாலகம் ராமம் திருஷ்ட்வா சம்யக் அலங்கிருதம் தேவகுமார துல்யம் தஸ்ய ரூபம் ராமம் திருஷ்ட்வா தசரத ஆத்மானம் யுவா இதி அமன்யத பஷ்யன் அபி தர்ஷனேன பவாமி திருஷ்ட்வா ச புனர் யுவா இவ யுவா இவ யுவேவ பவாமி அஹம் இதி அதேவ கற்றுக்கரவை கணங்கள் பல கரந்து வத்சைஹி சஹ வித்தியமானேபியஹ கோபியஹ வித்தியமானபியஹ கோபியஹ க்ஷீரம் க்ஷீரதோஹனம் க்ரியதே கணஷஹ பலகரந்து அனென கிம் கிருதம் செற்றார் திரளைய சென்று செருச்செய்யும் குற்றமொன்றில்லாத கோவலர் ஏதாவது பரியந்தம் ந தஸ்ய கன்யாஹ கன்யாயாஹ குணாஹ ஸ்தூயந்தே கிந்து தஸ்யாஹ பூர்வஜானாம் அதவா பிதுஹு தேஷாம் ஸ்துதிஹி க்ரியதே தாதிருஷி குலே ஜாதா இதி பாவஹ கணங்கள் பலகரந்து செற்றார் திரளகிய சென்று செருச்செய்யும் செற்றார் விரோதினஹ அரையஹ ஏச்ச கோபாஹ
न स्वयं हरीनां देशं गच्छन्ति, विरोधिनां देशं गच्छन्ति, न युद्धाय किमपि प्रथमप्रवृत्तिं कुर्वन्ति। किन्तु यदि अरयः स्वयं तत्र तेषां प्रदेशे आगच्छन्ति तर्हि तैः सह युद्धं कर्तुं तेषाम् एव प्रदेशे प्रविशन्ति, तावत्पर्यन्तम् आक्रमणं कुर्वन्ति इति भावः। किमर्थं तिरल् अय्य सेन्ड्रु सेदिच्चेयुम्? गोपानाम् उद्देश्यं भवति विरोधिनां बलं, न विरोधिनः एव। नैव विरोधिनः मारयन्ति, किन्तु तेषां बलं यत्किमपि अस्ति तमेव नाशयन्ति। सेट्रार् तिरल् अय्य सेन्ड्रु सेरिच्चेयुम्? कुट्रमुण्डिल्लाद अतेव ते अनघाः। प्रप्रथमं स्वकुलकर्म कुर्वन्ति, तदपि क्रमेण कुर्वन्ति। गवां पालनमेव तेषां कर्म, गवां पालने वत्सानां पालनमपि अन्तर्भूतं। सम्यक् वत्सानपि पोषयित्वा गोभ्यः धेनुभ्यः दोहनं क्षीरदोहनं कृत्वा तेषां कुलकर्म कुर्वन्ति। अपि च न स्वयं कुत्रापि गत्वा युद्धं कुर्वन्ति, किन्तु यदि कश्चित् आयाति, यदि केचन आयान्ति युद्धाय, तर्हि धैर्येण बलेन वीर्येण हरिणां देशं गत्वा एव तैः सह युद्धं कुर्वन्ति, अत एव अनघाः। कुट्रमुण्डिल्लाद कोवलर् तं पोर्कोडिये, अहो हेमलते, पोर्कोडि हेमलता, पोर्कोडिये हेमलते, तेषां तादृशानां कुले भूता, कुले भूते, कुले जाते हेमलते पोर्कोडिये पुत्ररवल्गुल् पुनमयिले पोदराय्। புற்று அரவு அல்குல் புற்றரவல்குல் வல்மீகே வித்தியமானானாம் சர்ப்பானாம் பணம் பணம் பவதி கலு தானி ச மிருதுலானி பவந்தி பஹு ரமணீயானி பவந்தி தேஷாமபி சோபா வித்யதே தத்வத் சோபா அஸ்யாஹ அபி வித்யதே புற்றரவல்குல் புனமயிலே पुनमयिले मयिल् मयूरः वर्षाकाले मयूराः नृत्यन्ति खलु कथं नृत्यन्ति तेषां पुच्छं प्रसार्य सम्यक् नृत्यन्ति तदपि दर्शनाय बहु सम्यक् भवति दृश्यं तत् दृश्यं भवति अस्माभिः दर्शनीयं भवति कथम् इति चेत् श्रीमद्रामायणे अपि पद्यम् एवं विद्यते रामः लक्ष्मणम् आहूय एवं स्वस्य सन्तोषं निवेदयति पश्य लक्ष्मण नृत्यन्तं मयूरम् अनुनृत्यति शिखिनी मन्मथार्थैषा भर्तारं गिरिसानुषु मयूरस्य वनेनोनं रक्षसा न हृता प्रिया इति सीतायाः अन्वेषणवेलायां मयूरनृत्यं मयूरनर्तनं दृष्ट्वा रामः एवं विलपति लक्ष्मणाय एषा बालिका अपि मयूरवत् तस्याः केशाः एवं वर्तते केशैः सह यदा सा निर्गच्छति तदा
मयूरैव नृत्यन्ती आगच्छति इव भाति। किन्तु इदानीं त्वं शेषे तत् न सम्यक्। ओदराय ओदराय निर्गच्छ निर्याहि। तर्हि सा पृच्छति सर्वापि कन्याः आगताः वा इति मां वदन्तु। यदि कापि न आगतवती तर्हि यूयं तत्र गत्वा ताम् आनय तावत्पर्यन्तम् अहमपि सज्जीभवामि इति समयं याचते। तर्हि ते ताः वदन्ति सुत्रत्त तोयिमार् एल्लारुं वन्द् वये सर्वापि वयम् अत्र आगताः। याश्च बालिकाः सन्ति वयं सर्वेपि अत्रैव आगत्य स्थिताः। निन् मुत्रं पुगुन्द् एल्लारुं वन्द् निन् मुत्रं पुगुन्द् सर्वापि तत्र आगत्य तव गृहस्य बहिरेव स्थित्वा मित्रं मुत्रं पुगुन्द् मुगिल्वन्नन् पेर्पाड किं कुर्वत्यः सन्ति न वितण्डावादं वा जल्पनं वा कुर्वत्यः सन्ति किन्तु मुगिल्वन्नन् पेर्पाड मुगिल् मेघः मेघैव गुणः यस्य मेघैव श्यामः मेघश्यामः अनन्तरं मेघाः इव किमपि उद्दिश्य ते वृष्टिं मुञ्चन्ति न किमपि वयं प्रतिकर्म कर्तुं शक्नुमः मेघानां कृते न ते अपेक्षन्ते अपि। तद्वत् भगवान् अपि कृष्णः अपि किमपि तस्य उद्देशः वर्तते तथापि सः अस्माकं कृते सहकारं कुर्वन्नेव अस्ति। मुगिल्वन्नन् पेर्पाड एवं वयं स्थिताः मुगिल्वन्नन् पेर्पाड मेघश्यामस्य कीर्तनं कुर्मः सित्रादे पेसादे सिल्वपेण्डाटि त्वं न किमपि वदति अपि च न चेष्टापि तव विद्यते किमपि कृत्वा न तमपि किमपि उक्त्वा त्वं शेषे शय्यायां सेल्वपेण्डाटि सेल्वपेण्डाटि सद्गुणपूरिते इति सद्गुणपूरिते यत्रक् उरङ्गं पुरुल् किमर्थं त्वम् इदानीं शेषे तद्वद अस्माभिः सह नैव आगत्य त्वम् एकाकिनी भूत्वा इदानीं शेषे खलु किमर्थं तत् तद्वद अथवा गच्छ निर्गच्छ अस्माभिः सह इति हि पद्यस्य अर्थः। इदानीं स्वापदेशे कत्र कत्र इत्युक्ते पठित्वा अध्ययनं कृत्वा क्रमेण अध्ययनं कृत्वा यानि च सन्ति शास्त्राणि पठितुम् अध्ययनार्थं तानि पूर्वजानां पन्थाः यः वर्तते तस्मिन्नेव गत्वा तदनुसृत्य यद्यत् अध्येतव्यं तत्सर्वम् अधीतं कैः करवै गणङ्गल् करवै गणङ्गल् आचार्याः करवै गणङ्गल् गावः आचार्याः
अस्माभिः साक्षात् दर्शनीयं यत् यदा गावः वत्सान् उत्पादयन्ति यदा तेषां जन्म जातं तदा गवां भावः दर्शनीयः तदेव वात्सल्यम् इति स्तूयते तासां दृष्टिः सदा वत्सेषु एव भवति यदि वत्सः अपसृता कुत्रापि स्थापिता तर्हि सा च गौः शब्दं करोति मा मा इति शब्दं करोति यदा पुनः वत्सः तत्रैव स्थाप्यते तदैव सा मौनं याति मौनं भवति अपि च क्षीरवितरणमपि स्वयं भवति तद् अग्रिमपद्ये वयं पश्यामः वत्सानां स्मृतिर्यदा आयाति तदैव क्षीरं प्रसरति स्तनेषु आचार्याः अपि एवमेव भवन्ति शिष्यानां कृते शिष्याः वत्साः शिष्येषु वात्सल्यं भवति अत एव शिष्यगणानां शिक्षणं कुर्वन्ति स्वयमेव वात्सल्येन कुर्वन्ति इति भावः सिट्रार्तिरलय्य तत्र तु गोपाः विरोधिभिः सह युद्धम् अकुर्वन् इह तु कुतर्कवादिनां कुतर्कवादिभिः सह वादादिकं कृत्वा तान् पराजय्य तेषां गर्वं विजित्य गर्वस्य शमनं कृत्वा अत एव अनघाः आचार्याः कुत्रमत्र अत एव अनघाः आचार्याः पुर्कुडी शिष्यः एव पुर्कुडी भवति सुवर्णस्य तपनादेव श्रेष्ठ्यं भवति खलु तद्वत् आचार्यैः शिक्षमाणस्य शिष्यस्य हेमवत् शुद्धता भवति पुर्कुडि पुत्ररव विनीतः शिष्यः यदा सर्पः वल्मीके विनीतभावेन तिष्ठति तस्य तु विनीतभावः न विद्यते विनयभावः न विद्यते तथापि अस्माभिः तत् दर्शनवेलायां स्मर्यते पुनमयिल् अत्र शिष्यः इदानीं भगवदनुभवे प्रविष्टः अत एव तस्य हर्षा जाता तर्हि मयूरवत् सः अपि आनन्दभावेन नृत्यति मुगिल्वर्णन् बेर्पाड ये ये सन्ति या या याः याः सन्ति अथवा यानि यानि सन्ति भगवन्नामानि स्तुतयः स्तोत्राणि वेदाः सर्वेपि भगवत्प्रीत्यर्थं शिष्याः नृत्यन्तः गायन्ति इति भावः अत एव बहुभ्यः श्रोतव्यं बहुधा श्रोतव्यम् इति उच्यते आचार्येभ्यः शिष्याः सम्यक् अध्ययनं कृत्वा भगवती एव भक्तिभावं प्राप्नुयुः इति भावः अस्तु इदानीम् एकादशपद्यस्य अर्थं वयं श्रुतवन्तः अग्रिमध्वनिमुद्रणे द्वादशपद्यस्य अर्थं शृणुमः श्रीमत्यै गोदायै नमः श्रीमते रामानुजाय नमः श्रीमते निगमान्तमहादेशिकाय नमः